आग में झुलस रहा है हिंदुस्तान। नमस्कार, मैं खुशी कुमारी वर्ल्ड फेम न्यूज में आपका स्वागत करती हूँ। आज पूरे भारत में चारों ओर एक ही गूंज सुनाई दे रही है, जय भीम, जय भीम और जय भीम। इस गूंज के चलते हमारे शहर आगरा में कुछ कार्यकर्ताओं ने निजी संपत्ति एवं राष्ट्रीय संपत्ति को बहुत क्षति पहुंचाई है। हम यहाँ पर आरक्षण का विरोध समर्थन नहीं करते हैं, हम यहाँ पर जातिगत आरक्षण का विरोध करते हैं। आरक्षण जाति के आधार पर नहीं बल्कि आय के आधार पर होना चाहिए। आइए इस विषय पर चर्चा करते हैं। भारतीय लोक न्याय पार्टी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी एवं सोशल मीडिया है माननीय मोहित कुमार जी से। नमस्कार, मोहित कुमार जी वर्ल्ड फेम न्यूज में आपका स्वागत है। सर्वप्रथम मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि ये जो आज भारत में प्रदर्शन हुआ है इसके बारे में आपकी क्या राय है? जी बिल्कुल, इससे पहले मैं वर्ल्ड फेम न्यूज को धन्यवाद देना चाहूंगा और सभी दर्शकों को नमस्कार करता हूँ। जो आज हमारे भारत में भारत बंद एक प्रदर्शन किया गया है हमारे अनुसूचित जाति के भाइयों और बहनों के जरिए, मैं चाहूंगा कि मैं इसके पक्ष में या फिर इसके विपक्ष में अपने बात नहीं रखूंगा। मेरा कहना ये है और मेरा मानना ये है कि जो आरक्षण है वो किसी जाति या फिर समाज के आधार पर नहीं बल्कि एक व्यक्ति की आय के आधार पर होना चाहिए। तो जो आरक्षण है, हम ये नहीं कहते कि आरक्षण समाप्त कीजिए या फिर आरक्षण को बिल्कुल जड़ से ही हटा दीजिए, रखिए, लेकिन एक उस इंसान की आय के आधार पर रखिए जो उस आरक्षण को उपयोग कर रहा है। जब माननीय स्वर्गीय डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने आरक्षण के बारे में बताया था, उन्होंने जब संविधान बनाया और उसमें आरक्षण से संबंधित जो प्रावधान पारित किया था, उन्होंने उस समय अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति को उनकी दशा को देखते हुए ये प्रावधान पारित किया था। लेकिन अब अगर देखा जाए तो हम ये तो नहीं कह सकते कि सभी वर्ग एक सामान्य स्तर पर हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ वर्ग जो पहले पिछड़े हुए थे आज वो एक स्तर पर है, एक सही स्तर पर मैं कहूंगा। तो उसको देखते हुए इसमें हमें थोड़ा सा कुछ परिवर्तन की आवश्यकता है। और इसी क्रम में मैं इस बात पर भी रोशनी डालना चाहूंगा कि जब सभी राजनीतिक पार्टी और हमारा राष्ट्र सभी वर्गों के सामान्य होने का दावा करता है और उसी दिशा में कार्य भी कर रहा है, तब फिर आरक्षण के नाम पर भेदभाव वहीं पर पैदा भी होता है। मेरे कहने का तात्पर्य यह है कि आरक्षण भी एक तरीके से भेदभाव का ही काम करता है जब आरक्षण जाति या फिर धर्म के आधार पर किया जाए। तो जब अगर सब समान ही है तो फिर आरक्षण की आवश्यकता ही नहीं होगी, तब जब वो जाति या धर्म के आधार पर हो।